गर्मियों की तपती दोपहरें अब थम चुकी थीं। आसमान में काले बादल छा गए। पहली बारिश की बूंदें जमीन से टकराईं तो मिट्टी की सौंधी खुशबू फैल गई। गांव के बच्चे तालाब में कूद पड़े। सब तरफ हौसी और मस्ती छा गई। बूढ़े लोग छत पर बैठकर चाय की चुस्कियों में भीगते किस्से सुनाने लगे। खेतों में नाचते मोर, हरियाली की चादर ओढ़े धरती, सब कुछ जादुई लगने लगा। बरसात आई और जीवन में फिर से नई ऊर्जा, नई उम्मीद और खुशियां ले आई। यही थी बरसात की प्यारी कहानी।